सॉल्व 0.0015 इनटू 500 10.5 इनटू 20 कर लो। सॉल्व करो बेटा इसे। दिव्य एक्सप्लेन करो। यार दिव्य सर मेरा सही आया है सही बेटा एक्सप्लेन करो दिव्य। सर सर पहले 0.0015 यस सर बाय हाँ बाय 10,000 यस काउंट करो आप मेरे नंबर 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 10,000 हो जाता है। अब यार बट ऐसे में देखो हो गया मल्टी यस सर सर इनटू 500 इनटू 20 सर 0,0 कट हो जाएगा सर 20 का जीरो सर सर तो 15/10 इनटू 1.15 आंसर आदि जैन एक्सप्लेन करो। आदि सर पहले 25 × 400 0.00 हाँ सर अब पॉइंट को हटाओ सर अब नीचे 10,000 लिखो वेरी गुड अभी आपका जीरो भी रिमूव हो जाएगा ओके नेक्स्ट सर अब 400 का 20 10,000 से कट हाँ सर फिर सर बता रहा हूँ सर देन 25 × 4 वेरी गुड सर 4 कट जाएगा 4 से 8 बचेगा नो नेक्स्ट क्वेश्चन इज थ्री अपॉन फाइव एंड सिक्स अपॉन सेवन सो विच वन इज ग्रेटर विच वन इज ग्रेटर ग्रेटर फ्रैक्शन कौन सा बताओ सर आई हैव सेंड यू इन द चैट मी टू एक मिनट एक्सप्लेन करो कोई डायरेक्ट एक्सप्लेन करो बेटा सर कैन आई एक्सप्लेन यस सर पहले 5 और 7 का एलसीएम ले लेंगे वो आ जाएगा 5 and 7 दिस इक्वल्स 35 फिर 3/5 × 7/7 35 बनाने के लिए ये हो जाएगा 21/35 फिर उसका 6/7 6/7 × 5/5
35. So which one is greater? So 21 is greater. 21 is smaller than 30. So 6 by 7 is greater than 3 by 5. So 30 upon 35 is still equal to 6 upon 7. That means 6 upon 7 is greater than 3 upon 5. 3 by 5. 5. Any doubt? No, sir. No, sir. No, sir. Four by five and five by four. Which one is greater? Sir, may I explain? Okay, explain karo. Sir, pehle LCM of five or four. LCM of five. Sir, five by four is greater. देखो इसमें LCM लेने की जरूरत नहीं है. आप इसमें यहाँ देखो. 20. Five by four is greater. Look at 4/5 is a proper fraction and its value is always less than one. Its value is always less than one. Proper fraction की value हमेशा less than one होती है. Now 5/4 is an improper fraction where numerator is greater than its denominator. And we know that improper fraction its value is always greater than one. Its value is always greater than one. तो क्या 5/4 तो ये क्या है होल नंबर इसमें तो होल नंबर है ही नहीं तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इज ऑलवेज ग्रेटर देन प्रॉपर फ्रैक्शन सो दैट्स व्हाई 5/4 इज ग्रेटर देन 4/5 सो आपको एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है देयर इज नो नीड टू टेक एलसीएम यू कैन डायरेक्टली राइट इट एज ए 5/4 इज ए इम्प्रॉपर फ्रैक्शन And 4/5 is a smaller proper fraction. Therefore, 5/4 is greater than 4/5. Clear? Any? Yes, sir. Okay, next question. Yes, sir. Okay, किसी को कोई doubt है? No, sir. Okay, next question, please. So which one is greater? Sir, 12/5 is greater because denominator are same. Yes, sir, 12/5 is greater. Yes, in this fraction, both are like fraction. Both are like fraction. So like fraction. So when like fraction is given, we can direct convert with the help of numerator. So 12 is greater than 8. That's why 12/5 is greater than 8/5. So in this condition, 12/5 is greater than 8/5. Okay, now next question is. So which one is greater? Sir, 2/3 by 5. Sir, 2/3 by 5 is greater. Yes, because whole number of 2 is greater than 1. Very good. So now look here. Both are mixed fraction. 1/3/5 and 2/3/5. 2/3/5. So here it is a whole number and proper fraction. Also it is a whole number and proper fraction. So proper fraction 3/5 and 2/3/5 means they are same. So which whole number is greater? 2 is greater than 1. 2/3/5 is greater.
greater than 1, 3 upon 5. So your answer is 2, 3 upon 5 is greater than 1, 3 upon 5. Okay, now next question is, Five, 4 upon 7 and 40 upon 7. So which one is greater? 5 upon 7. 40 upon 7 is greater. 40 upon 7. 40 by 7 is greater. Sir, because yes, 40 by 7. Sir, only because of 39 by 7 is smaller. 40. When you start to power fraction, so 7, 5 is 35 plus 4, 39. So this will be 39 upon 7. And this one is 7. So both are like factors. सर वर्ड्स प्रॉब्लम दो ना वर्ड प्रॉब्लम अगर सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम देखो one of the side and its side of parallelogram is 10 centimeter and 8 centimeter respectively. Find its area. Find its area. Eighty centimeter square is answer. Very good, Sumlinia. Explain karo. So. So, first area of parallelogram is base into height. Okay. Very good. So, now first look at this figure. This one in base means 10 centimeter. This one is 10 centimeter. 8 centimeter. Okay. Yes, sir. So, now its area. Area equal to base into height. Base into height. So base is 10 centimeter and 8 centimeter. Into 8 centimeter. So this equals 80 centimeter square. Answer. Clear? Okay, now next question is, it is a parallelogram okay, its base equal to 25 centimeter and area equal to 250 centimeter square. So height is 10 centimeter. 10 centimeter is her height. 10 centimeter because 250 divided by 25 is 10.
So, okay. We have to find its height. Height equal to what? Sir, 10 centimeters. Very good. So, now look at solution. Area equal to base into height, base into height. So, area is given 250. This equals base is 25 and this one. So, height is 50 divided by 25. This equals 10. Now next question is, एक्सपोनेंट का हो गया क्वेश्चन आप लोगों का ओके नेक्स्ट क्वेश्चन फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल इफ इट्स रेडियस इज सेवन सेंटीमीटर सर सर्कल का मैं भूल गई फॉर्मूला सर एक बार फॉर्मूला सेंटीमीटर ओके आदि यस आदि एक्सप्लेन करो सर 14 सेंटीमीटर है सर सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल होता है 2 पाई आर 2 पाई आर दिव्य डेसिमल में नहीं लाना है Now we know that circumference of circle. Sir, pi ki value 22/7 leni hai. Circumference of circle is 2 pi r. Okay? 2 pi r. 22/7 into radius is 7. Into 7. So 7/7 is 10. 22 से मल्टीप्लाई करो तो ये आपका आएगा 44 आंसर नोट करो इसे ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज सर एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है पाई आर का स्क्वायर पाई आर स्क्वायर ओके एरिया ऑफ सर्कल लुक हियर एरिया ऑफ सर्कल इक्वल टू पाई आर स्क्वायर दिस इक्वल्स 22 अपॉन 7 इनटू 7 इनटू 7 7 7 नंबर कैंसिल हो गया यहां पर 22 इनटू 7 दिस इक्वल 154 Okay, now next question is best question is आपका area of circle is 154 centimeter square. So find its radius. Seven. So anyone want to explain this question? Area of circle. Sir, area of circle होता है pi r. Pi r में होता है. Pi r square. So area equal to pi r square. So area is 154. 22/7 into radius into radius. Okay. So 754 को divide करेंगे 2 से.
अब कैसा होगा बताओ, सॉल्व करवा दी सर। फिर 22 और 154 भी कटेंगे। 22 11 टू जा 22 और 11 टू जा 11 11 4 जा नाउ 49 आंसर है। सो दिस इक्वल 7 इनटू 7 नाउ आर इज टू आर दिस इक्वल 7 इनटू 7 मींस 49 आर इक्वल टू 7 सेंटीमीटर। आर क्या है हमारा 7 सेंटीमीटर। ओके सो अच्छा रेडियस फाइंड कर। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपका find the circumference of circle if its radius is 12 centimeters. चैट पे लिखते हैं क्या? यस चैट पे लिखो। ओके चेतना एक्सप्लेन करो क्वेश्चन को। चेतना यस सर। सर सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है 2πr। सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल इक्वल टू 2πr। गुड सर। तो अगर 2 इनटू 22 अपॉन 7 इनटू 12 44 इनटू 12 अपॉन 7 44 इनटू 12 अपॉन 7 सर 44 इनटू 12 होगा। मल्टीप्लाई कर दो। सर सुनीता मैम की आवाज आ रही है। 528 अपॉन 7 अब आप इसे कन्वर्ट कर दो मिक्स फ्रैक्शन में क्या होगा इसका? सर इसका आंसर 75.4 आ रहा है। 75 डेसिमल में नहीं, आप इसे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो क्या आ रहा है बताओ? 528 सर। 528 आप इसे 7 से डिवाइड करो। मेन साफ क्या आ रहा है? 75 ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेक्स्ट क्वेश्चन है एरिया ऑफ सर्कल। एरिया ऑफ सर्कल इज 606 सेंटीमीटर स्क्वायर। सो फाइंड इट्स रेडियस। सर रेडियस ऑफ सर्कल इज एरिया ऑफ सर्कल इज 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। सर फॉर्मूला सर आंसर चैट में भेजना है। चैट में भेजो। यस
सर फॉर्मूला, फॉर्मूला पता करो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर होता है। दीपक कोठारी करेक्ट आंसर, चेतना रॉन्ग आंसर, जल्दबाजी में टाइप ठीक से नहीं की हो चेतना, फिर से लेते चेतना। सर कैन आई एक्सप्लेन? यस दीपक। सर फर्स्ट एरिया ऑफ सर्कल इक्वल टू पाई आर स्क्वायर, एरिया ऑफ सर्कल इक्वल टू पाई आर स्क्वायर। सर इक्वल टू 616 इक्वल टू 616। सो नाउ पाई आर स्क्वायर इक्वल टू 616, सो पाई के अंदर आ रहा है ब्रैकेट को ऑफ 7 इनटू आर स्क्वायर, दिस इक्वल 616 6। वेरी गुड सर, सो 616 एलसीएम। यस, आप 22 अपॉन 7 को ट्रांसपोज करोगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा 7 अपॉन 22। अब आपके पास ये डाटा है 616 इनटू 7 डिवाइडेड बाय 22, कैसे कैलकुलेट करोगे? रेसिप्रोकल क्यों हुआ? रेसिप्रोकल इसलिए होगा ना क्योंकि 22 अपॉन 7 यहां मल्टीप्लाई में है, वो मल्टीप्लाई का अपोजिट क्या होगा? डिवाइड होगा, तो डिवाइड यानी फ्रैक्शन में जब भी डिवाइड करोगे तो रेसिप्रोकल ही हो जाता है। ओके, Okay. मतलब 22/7 को ट्रांसपोज किया है आपने? हां 22/7 ट्रांसपोज किया तो ये आपका 7 अपॉन 7/22। ओके, देखो कैसे सॉल्व होगा, देखो बता रही बताओ कैसे सॉल्व करोगे। नहीं है, ओके 616 को और ये 22 है ना, तो 616 पर 11 से 22 in 1 ja aur 618 28 ja. Dekho 22 ko aap 2 se kar rahe ho, 2 se kar rahe ho, 11 ho gaya, 2 se kar rahe ho, 3 ka. Okay, aap 308 ko 308 ko aap divide karo 11 se. So now 11 ho gaya 22. So 30 minus 22 is 8, aur ye aapka 8 aa gaya. सर 196 सर 14। आर की वैल्यू फाइंड करो बेटा। सर सर अंडर रूट 196 आर इक्वल टू 28 इनटू 7 दिस इक्वल्स 28 का क्या लिख सकते हो 196 और 7 का 28 इनटू 7 means अंडर रूट आपका 4 को क्या लिखते हो 2 2 जा 4 अगेन यहां 7 इनटू 7 तो स्क्वायर रूट से जब ये रिमूव करो तो क्या रहा आपका सिर्फ 2 इनटू 7 means 14 तो आपकी वैल्यू क्या आ गई 14 सेंटीमीटर। सर ये कैसे किया, लास्ट स्टेप समझ नहीं आया। स्क्वायर रूट निकालना है ना, डायरेक्ट आपको स्क्वायर रूट निकालना है। नहीं सर, 2 इनटू 2 इनटू 7 इनटू 7 को आपने 2 इनटू 7 क्यों लिखा? बाकी 2 और 7 वो स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट तो इसी तरह से निकालते हैं ना, स्क्वायर रूट जैसे। यस सर, इसी तरह से निकालते हैं। जैसे अगर आपको मान लो 100 का स्क्वायर रूट निकालना है, रूट अंडर 100 मींस आपको सेम नंबर का पेयर लेना होगा, तो कैसे लोगे? मींस ये बात तो हो जाएगा 10 × 10 का सिर्फ क्या आएगा 10 आएगा, मींस अगर रूट अंडर 100 है तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा 10 होगा। ओके सर, आई अंडरस्टूड अंडरस्टूड। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द वैल्यू ऑफ सॉल्व इट। ओके
6 upon सॉल्व करो फ्रैक्शन में आएगा इसका आंसर ओके पास एक्सप्लेन करो पास जेंट्स सर यस सर सर पहले 10 अपॉन 11 जैसा का वैसे कर देंगे वेरी गुड सर फिर डिवाइड को इनटू कर देंगे सर इंप्रॉपर को सर इसको इंप्रॉपर नहीं बनाएंगे सर फिर ये इंप्रॉपर बना देंगे सर उसका आएगा सर 61 अपॉन 11 बाय 11 सर 61 अपॉन 11 बाय 11 ओके पास को एक्सप्लेन करने दो पास को यस पास एक्सप्लेन करो 5 6 अपॉन 11 को अगर आप कन्वर्ट करो तो ये फॉर्म तब क्या आएगा बताओ 61 अपॉन 11 आएगा 61 अपॉन 11 सो आपका ये होगा 61 अपॉन 11 नेक्स्ट स्टेप पास सर फिर 10 अपॉन 11 इनटू 11 अपॉन 61 हो जाएगा सर 11 11 कट जाएगा सो नेक्स्ट क्या आ रहा था 10 अपॉन 61 10 अपॉन 61 नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन चेंज है बेटा 6 अपॉन 20 है ना देखो 11 अपॉन 20 डिवाइडेड बाय 3 6 अपॉन 20 सुगलोनिया ओके सुगलोनिया एक्सप्लेन करो सर मेरा आंसर रॉन्ग है क्या नहीं करेक्ट है बेटा वो फर्स्ट आंसर सुग का आया है इसलिए उसे बोल रहा हूं सुगलोनिया सर पहले 3 6 बाय 20 को फ्रैक्शन में करो यस 3 6 आंसर आएगा 67 अपॉन 20 ओके नाउ अब आप आए 11 अपॉन 20 डिवाइडेड इनटू अच्छा तो सर अपन इनको मतलब किसको रेसिप्रोकल कर देंगे रेसिप्रोकल कर देंगे तो 2020 का 2020 का बचा हुआ 11 वह आ गया आंसर सर यस सर वेरी गुड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका Right. Okay.
एक्सपोनेंशियल फॉर्म एट बेस इक्वल टू 5. तो 7 is 25 इनटू 25. आपके पास 2 मिनट है. यस यस सीता. सर 25 to the power 2 because it's 2 times 25. एक नाम है यशिता. दिव्य कोठारी का आंसर आया. दिव्य यस सर. सर पहले 25 का एलसीएम निकाल लेंगे. एलसीएम मीन प्राइम फैक्टर ओके. 25 क्या आ रहा है? ये आपका है 5 इनटू सर 5 5 जा. ओके अगेन जब आप इसका लोगे 25 का ये क्या आ रहा है? सिक्स इज 5 5 5 जा. 5. So this equals 5. So 5 to the power 2 into 5 to the power 2. So 5 to the power 4 में जो कि आपको बेस क्या चाहिए? 5. Yes, sir. 5. 5 आया. So ये आपको 4 आया. ये आपको correct answer है. Clear हुआ? Yes, sir. Yes, sir. Okay, next question is. One 25 into 5. Solve for us. Same base, sir. 5. 5 is the base, sir. Yes. 125 of 5 into 5. 5 to the power 4. सर लेस देन 1 मिनट लेफ्ट. सर एक और क्वेश्चन दे दो जल्दी से. सर देखो आपको बेस क्या लेना है, टू लेना है. ओके और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 4 into 4 into 4 2 to the power 6. कोई किसी का है पावर 4. ओके ये आपका क्या है 2 into 2 अगेन. फिर आपका होगा 2 into 2 अगेन 2 into 2. So, 2 to the power 6. Okay, thank you. Sir, one more question. Sir, one more.